ये दी गई बच्चे ने देखो किस तरह सिर दिया नहीं। और वो लड़का देखो खेलता खेलता गया और बैठने लगा, चाचू मेरे को भी जाना है। पर नहीं नहीं बच्चे को बिठा दिया। तभी फिर हम लोग पापा आते हैं और बोलते हैं क्या हो बेटा, कोई बात नहीं, दिक्कत मत तो वही दीदी बाइक पे किस तरह बैठ के आ गया है, क्या हो गया भैया, कहाँ पर बैठ गया, नहीं बाइक पे रेडी आएंगी, नहीं कुछ नहीं होगा। तो लाइक कमेंट फॉलो नहीं सब्सक्राइब करो चैनल को।